खांसी के लिए बेस्ट कावा जो कि आप घर पे भी बना सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए एक अदरक और एक गुड़। अदरक और गुड़ को पानी में मिला के बॉयल कर लेंगे। बहुत ज़्यादा बॉयल करना है हमने इसको। और फिर इसमें जो है 1 कप जो है पानी मज़ीद शामिल कर लेंगे और उसमें डाल के सौंफ, अजवाइन, मोटी इलायची, दालचीनी, काली मिर्च और 7 सब्ज़ छोटी इलायची, इसको पीस लेना है हमने। इन तमाम चीज़ों को पानी में डालकर इतना बॉयल करना है कि पानी जो है वो 2 कप से 1 कप रह जाए। ये खांसी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त कहवा है। आप इसको दिन में 3 टाइम भी इस्तेमाल कर सकते हैं, 5 टाइम भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बड़े इसको आधा कप जो है वो पी सकते हैं। जज़ाकल्लाह।